हेलो पेरेंट्स हमारे पास हमेशा इस सवाल के साथ आते हैं जहाँ पे उनको ऐसे लगता है कि बच्चे को A to Z सारे लेटर्स आ रहे हैं लेकिन फिर भी बच्चा इंग्लिश के वर्ड्स रीड और राइट नहीं कर पाता है। हमारा जवाब हमेशा ये रहेगा कि सिर्फ A to Z आना इज़ नॉट इनफ। बच्चे को हर लेटर का साउंड आना चाहिए और उसके साथ ही साथ ब्लेंडिंग स्किल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही और टिप्स के लिए चॉक एंड डस्टर प्री स्कूल के चैनल को फॉलो कीजिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।